नमस्कार दोस्तों, शिव सिलाई मशीन यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम आपके लेकर आए हैं उषा जनोम मैजिक स्टीच 57 स्टीच स्विंग मशीन। आज हम इस मशीन का आपको अनबॉक्सिंग करके दिखाने वाले हैं। तो क्या क्या एक्सेसरीज देता है, कैसे वर्क करता है, उसके सारे फंक्शन के बारे में आपको सब जानकारी देने वाले हैं। वीडियो स्किप मत कीजिएगा, वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। और हमारी वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और बस से संबंधित कोई प्रॉब्लम आपको नीचे दिए गए नंबर पर कॉल कर दीजिए।